हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि हिचकी क्यों आती है, हिचकी ना आए इससे बचने के लिए क्या करें और अगर हिचकी ज़्यादा आ रही हो तो क्या करना चाहिए। जब डायफ्राम बार बार सिकुड़ने लगता है और कंट्रोल नहीं होता है तो हिचकी आने लगती है। अब जानिए डायफ्राम क्या होता है। डायफ्राम एक मसल से बना हुआ स्ट्रक्चर है जो कि लंग्स यानी फेफड़े और एब्डोमेन के बीच में होता है। अक्सर हिचकी खाने के दौरान आती है। बहुत जल्दी खाने से, खाने के दौरान बात करने से, बहुत तीखा, बहुत ठंडा या बहुत गर्म खाना खाने से एक सडन टेम्परेचर चेंज होता है और उसकी वजह से हिचकी आने लगती है। कुछ ड्राई खाने से या ज़्यादा खा लेने से भी हिचकी आने लगती है। खाना खाते समय पेट में एयर चले जाने से भी हिचकी आ सकती है। ज़्यादा शराब की मात्रा से या कार्बोनेटेड ड्रिंक जैसे कि सोडा या कोल्ड ड्रिंक इत्यादि ज़्यादा लेने से भी हिचकी आने लगती है। किसी भी तरह के क्विक इमोशन आने पर भी हिचकी आने लगती है, जैसे कि एक्साइटेड होने पर भी हिचकी आती है और सडन स्ट्रेस्ड होने पर भी हिचकी आने लगती है। अगर हिचकी 48 घंटे से ज़्यादा देर तक रहती है और कंट्रोल नहीं हो पाती तो ये डेंजरस हो सकती है, लेकिन ऐसा बहुत ही कम देखने को मिलता है। ऐसे में आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए। हिचकी से बचने के लिए एक साथ बहुत ज़्यादा ना खाएं। खाते वक्त ज़्यादा बातें ना करें। ज़्यादा ठंडा, ज़्यादा स्पाइसी या ज़्यादा गर्म खाना खाने से बचें। ज़्यादा अल्कोहल या ज़्यादा कार्बोनेटेड वाटर लेने से भी बचें। खाना आराम से धीरे धीरे खाएं। अपने आप को शांत रखने की कोशिश करें। कुछ ड्राई खाते समय साथ में पानी ज़रूर रखें। अब बात करते हैं, अगर हिचकी आने लगे तो आप क्या कर सकते हैं। आप कुछ घरेलू उपाय कर सकते हैं, जैसे कि गहरी सांस लें। सांस अंदर लेने के बाद 15 से 20 सेकंड रोकें, फिर सांस को छोड़ दें। ऐसे में आप गुब्बारे को फुलाकर भी देख सकते हैं। आप एक गिलास पानी को बहुत जल्दी पीकर भी देख सकते हैं। अपने घुटनों को अपने चेस्ट से लगा कर रखें। 1 चम्मच चीनी अपने मुंह में डाल लें और उसको धीरे धीरे मुंह में घुलने दें। ऐसे में आप नींबू की एक स्लाइस को धीरे धीरे चूस कर देख सकते हैं। आप एक छोटे से बर्फ़ के टुकड़े को भी अपने मुंह में रख कर ट्राई कर सकते हैं। अगर हिचकी पहले से आ रही हो तो ऐसे में किसी भी तरह का सडन एक्साइटमेंट या फियर अगर होता है तो इससे भी हिचकी रुक जाती है। अगर इतने सब के बाद भी हिचकी ना रुके तो अपने डॉक्टर से संपर्क करना ना भूलें। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।